हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम कंचन गौतम है। मैं आज आपको चने की बहुत अच्छी रेसिपी सिखाने जा रही हूँ जो एक स्टार्टर स्नैक्स के तौर पे खाई जा सकती है। आपने छोले भटूरे के साथ चने खाए होंगे, काबुली चने चावल छोले भी खाए होंगे, तो ये हमारी चाट के तौर पे यूज़ होती है। तो चलिए आज मैं आपको चना चाट बनाना सिखाती हूँ। सबसे पहले हमें ये उबले हुए चने चाहिए। मैंने इसको रात को 4 घंटे पानी में भिगो के रखा था। सुबह मैंने नमक डाल के इसको उबाल लिया है। इसका पानी सारा फेंक देना है हमें। एक बाउल में निकाल लीजिए आप इसको। अब हमें इसके लिए क्या क्या सामान चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए हमें कड़ी पत्ता, उसके बाद नारियल, जो हमारा पानी वाला नारियल होता है, कच्चा नारियल, इसको हमने घिस लिया है। उसके साथ हरी मिर्ची है, 2 हरी मिर्ची चाहिए, चाट मसाला 2 चम्मच, उसके बाद सरसों, काली सरसों, फिर नमक स्वादानुसार। आइए अब मैं आपको बताती हूँ इसको बनाते कैसे हैं। अब हमने एक ये कड़छी ले लेनी है, तड़का पैन ले लेना है। इसमें हम थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल आप कोई भी रिफाइंड ले सकते हैं, घी भी ले सकते हैं। थोड़ा ही डालना है, ज़्यादा नहीं डालना। जैसे ही तेल गर्म होगा हम इसका गैस बंद कर देंगे और इसमें हम ये हरी मिर्ची डाल देंगे, 1 चमचा सरसों डाल देंगे, 1.5 चमचा, थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देंगे। अब मैं बताती हूँ आपको इसको बनाना कैसे है। तो हम एक बाउल में ये चने डालेंगे। थोड़ा सा स्वादानुसार नमक डालेंगे, क्योंकि नमक मैंने पहले भी डाला हुआ है इसमें, इसलिए नमक थोड़ा कम ही डालेंगे। चाट मसाला डालेंगे, अब हम नारियल डाल देंगे इसके ऊपर। जितना हमने कद्दूकस किया है सारा नारियल हम इसके अंदर डाल देंगे। अब ये सब मिक्स करके अब हमने ये सब मिक्स कर लिया है, तो अब हम इसके ऊपर तड़का डाल देंगे। ये जो हमने तड़का बनाया है, इसको हम चना चाट भी कह सकते हैं, एज ए स्नैक्स भी यूज़ कर सकते हैं। शाम की चाय के साथ ये बहुत अच्छा नाश्ता है, पौष्टिक भी है, घी तेल भी ज़्यादा नहीं लगा इसमें। अब ये मेरी झटपट वाली चना चाट रेडी हो चुकी है। आशा करती हूँ मेरी ये चने की चाट रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। ये झटपट बनाने वाली रेसिपी है, हेल्दी फूड है और मैं कहती हूँ कि ये आप अपने सब बच्चों के लिए बनाएं और बच्चों को बहुत टेस्टी लगेगी ये। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।